अर्चना जी, आपके लिए शायरी है, ध्यान से सुनिएगा। बड़े प्यार से आपके लिए मैंने लिखा है। शायरी के अगर एक लाइन भी अच्छा लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आंसुओं तले मेरे सारे अरमान बह गए, आंसुओं तले मेरे सारे अरमान बह गए, जिनसे उम्मीद लगाए थे वही बेवफा हो गए। थी जिन चिरागों से उजाले की चाह, थी जिन चिरागों से उजाले की चाह, वो चिराग न जाने किन अंधेरों में खो गए, वो चिराग न जाने किन अंधेरों में खो गए।